हेलो दोस्तों, पाइनेटिक चैनल में आपका स्वागत है। आज हमारा टाइपिंग का 5वां दिन है और 5वें दिन हम आपको सिखाएंगे बॉटम रो का कीबोर्ड। बॉटम रो जो है, ये जैसे हमारा जो कीबोर्ड है स्टैंडर्ड कीबोर्ड, इसमें हम इस बॉटम रो को बताएंगे आज। ये बॉटम रो है और बॉटम रो में ZXCB और .MNB बताएंगे। तो देखिए, फिंगर हम इस प्रकार रखेंगे, ऐसे रखेंगे फिंगर ZXCB। और देखिए, अगर आप लोग को ये जो हम वर्ड टाइप कर रहे हैं, ये आपको टाइपिंग अगर चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप कलेक्ट कर लीजिएगा, उसका PDF डाउनलोड कर लीजिएगा और उसको देख देख के टाइप करिएगा। उसमें आपको एक ही PDF में पूरा मिल जाएगा। पहला दिन, दूसरा दिन क्या टाइप करेंगे, थर्ड डे क्या करेंगे, फोर्थ डे क्या करेंगे, 5th, 5, 6, 7 ऐसे करके क्या टाइप करना है, वो चीज हम उसमें बताए हैं। उसी पर लिखे हैं, आप उसको वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा PDF डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। तो देखिए, आज हम चलेंगे सीखने 5वां दिन का। क्या है ये जो हमारा है बॉटम रो है। तो बॉटम रो में हम इस प्रकार उंगली रखेंगे ZXCB। देखिए, इस पर 3 उंगलियां बस रहेंगी, ये 3 उंगली और ये यहाँ से चारों। तो इस तरह ZXCB स्पेस और इधर से .MNB स्पेस ZXCB स्पेस। ये हमारा कौन सा की है, बॉटम रो है। ZXCB स्पेस .MNB स्पेस ZXCB स्पेस .MNB स्पेस ZXCB स्पेस .MNB। इस तरह देखिए, हम टाइपिंग बॉटम रो का कर रहे हैं। 5वें दिन, आज हमारा 5वां दिन है और ये हम सीख रहे हैं बॉटम रो से ZXCB .MNB। ये फिंगर पर आप फॉन्ट का साइज 14 कर लीजिएगा और 2 घंटे तक टाइप करिए कि ये भी वर्ड आपको फिंगर पर अच्छी तरह याद हो जाए। तो आपकी स्पीड 10 से 15 दिन के अंदर गारंटी देते हैं कि बन जाएगी। अगर आप 2 घंटे डेली टाइप करेंगे तब। ये नहीं कि थोड़ा सा 10 मिनट किए और फॉन्ट का साइज कर दिए हम 30 और फटफट हमारा पेज भर गया, तो हमको तो टाइपिंग आई नहीं 10 दिन में, 15 दिन में कुछ भी। तो आप लोग पेज फॉन्ट का साइज 14 कर लीजिएगा और इसको टाइप करिए इस तरह। फिंगर पर वर्ड याद होना चाहिए। अगर फिंगर पर वर्ड याद रहा तो आपको कीबोर्ड पर देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप बस, आपका जो फिंगर रहेगा की पे रहेगा और जो आपकी नजरें रहेंगी वो नोट्स पे रहेगा। तो आपको कीबोर्ड पर देखना ही नहीं है, बस नोट्स पर देखिए और फटफट टाइप करते जाइए इस तरह। तो ये हमारा था बॉटम रो से। क्या टाइप किए आज, ZXCB। कैसे रखे थे फिंगर, ऐसे रखे थे ZXCB स्पेस .MNB स्पेस। तो ये हमारा 5वें दिन का आज टाइपिंग था। तो आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे हमारे चैनल पाइनेटिक से जुड़ सके।